Welcome to all of you, my dear students. As we are going through the chapter, the changing cultural tradition, today we are going to discuss the last topic of this chapter. Before it, we have discussed about the cities, education, art, sculpture. And now today we are going to discuss about the scientific temperament. What were the different kinds of logic had been given by the scientist for the betterment of the people, and how it brings new changes in the culture. So students, let's begin the topic of today, the Copernicus revolution. The Christian notion of man as a sinner questioned from an entirely different angle by scientists. And to this point we have found out that the Christian had believed that the man is full of sin, and that's why, due to this sin, the earth cannot move. It is stand at a particular place. So that's why this theory have been accepted by the Christian, that the earth is at the center of the universe, and the rest of the planets as well as the other celestial bodies move around the earth. Later on, this theory had been broken by some scientists like the Copernicus. Copernicus, who was between the time period of 1473 to 1543, asserted that the planets, including the earth, rotate around the sun. Here is the image, and this story, all of you are familiar with this story. The sun is at the center of the solar system, and the rest of the planets move around the sun. But he was a devout Christian, devout in the sense that Kattar Christian tha wo, and that's why he was afraid to the reactions of the clergyman, and for this reason he did not want his manuscript. And this is the name of his manuscript, the Revolutionibus, to be printed. और जब इसका आखिरी समय आया, when he was on his deathbed, he gave this manuscript to his follower Joseph Reticus, who later published it. Except than this Copernicus, some other important scientists were also played an important role, in which we have the astronomers like Jonas Kepler, and the second is the Galileo Galilei. Jonas Kepler, he had given the theory that the earth as a part of a sun-centered system, and this had been mentioned in his book Cosmographical Mystery, which was demonstrated that the planets move around the sun not in circles but in ellipse. एलिप्स इन द सेंस दैट अभी तक जो थ्योरी थी वो ये थी कि सन सेंटर में हुई और सारे प्लैनेट इसके चारों ओर मूव करते हैं सर्कुलर पाथ में. पर जो कैपलर है, उन्होंने इसे और भी क्लियर किया, जिसमें उन्होंने ये शो किया कि जो प्लैनेट है दे मूव इन एलिप्सिस. एलिप्सिस मतलब ये जो दीर्घवृत्ताकार पाथ होता है उसमें ये मूव करता है. हेयर इज द इमेज ऑफ कैपलर. Now Galileo also confirmed the notion of the dynamic world in his work The Motion. Galileo ने इस वर्क को और आगे बढ़ाया, और ये जो वर्क है वो देखने को मिलता है इनकी बुक The Motion में. और इसी के साथ ही the revolution in science reached its climax with Isaac Newton's theory of gravitation. Here, reading the universe, Galileo once remarked that the Bible that lights the road to heaven does not say much on how the heavens work. ये बात गैलीलियो ने मेंशन करी कि जो बाइबल में पाथ दिखाया गया है हेवंस जाने का, और उसमें हेवंस के बारे में कैसे जाना है, क्या करना है, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है. सिमिलरली द वर्क ऑफ दीज थिंकर्स शोड दैट नॉलेज एज डिस्टेंट फ्रॉम बिलीव was based on observation and experiments. Galileo और जो अदर उस समय के साइंटिस्ट थे या जो लॉजिकल थिंकिंग वाले पीपल थे, उन्होंने ये शो किया
नॉलेज इज डिफर फ्रॉम द बिलीफ. बिलीफ यानी कि एक फेथ और एक विश्वास जो कि पूरी तरह से अलग होता है नॉलेज से. जैसे बिलीफ या विश्वास जो था वो बेस्ड होता था बिना किसी लॉजिक के, जैसे कि अगर बिल्ली रास्ता काट गई तो अब सुकून हो गया. ये एक बिलीफ है जो लोग मानते चले आ रहे हैं. क्योंकि जो नॉलेज है वो बेस्ड होता था किस पे, ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट्स पे. इन चीज़ों को लेके इन्होंने काफ़ी उसे जो चर्च की जो रूढ़िवादी सोच थी, जो ट्रेडिशनल थिंकिंग थी, जो उनके लॉजिक थे, उसको खंडित किया, उसे ब्रेक किया. और दिस टाइम पीरियड वॉज फुल ऑफ ऑब्जर्वेशन एंड द एक्सपेरिमेंट्स एंड गिवन वर्क ऑफ साइंस. दैट्स वाई द हिस्टोरियंस वर टू लेवल दिस न्यू अप्रोच टू द नॉलेज ऑफ मैन एंड नेचर द साइंटिफिक रिवोल्यूशन. कंसिक्वेंटली इन द माइंड्स ऑफ सेप्टिक और नॉन बिलीवर्स, जो भगवान को नहीं मानते थे, दे ऑल्सो रिप्लेस द गॉड बाय द नेचर. अगर भगवान नहीं है तो नेचर कुछ है ऐसा जिसने ये सारी चीज़ों को क्रिएट किया है. और ये सभी चीज़ें जो है किसी न किसी लॉजिक और किसी न किसी सिद्धांत पे काम करती हैं. सच आइडियाज वर जनरली पॉपुलराइज थ्रू साइंटिफिक सोसाइटीज दैट एस्टेब्लिश अ न्यू साइंटिफिक कल्चर इन द पब्लिक डोमेन. और इसके कुछ एग्जाम्पल भी यहाँ पे दिए गए हैं जिसे आप देख सकते हैं. इसी समय कुछ साइंस की अकेडमीज एस्टेब्लिश की गई जिसमें जो फेमस हैं द पेरिस अकेडमी विच एस्टेब्लिश इन ईयर 1617 एंड द रॉयल सोसाइटी इन लंदन दैट वॉज एस्टेब्लिश इन 1662. ये जो अकेडमीज हैं इसलिए एस्टेब्लिश की गई ताकि साइंटिफिक जो नॉलेज है, जो साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स है, उनको आगे बढ़ाया जा सके, उसके लिए वर्क किया जा सके ईजिली. लेट्स फाइंड आउट दी अबाउट द रिनेसा. वॉज देयर अ यूरोपियन रिनेसा इन 14th सेंचुरी और नॉट? तो जनरली रिनेसा को लेके हमेशा ही जो हिस्टोरियंस हैं उनमें कहीं ना कहीं क्लासेस रहे. क्लासेस इस बात को लेके रहे कि रिनेसा जो है एक नया टर्म है जिसको कि बर्कैट ने इंट्रोड्यूस कर दिया कि 14th सेंचुरी में. और इन्होंने इस तरीके से सो किया कि जो 14th सेंचुरी के बाद का टाइम पीरियड है वो एकदम ही डिफर हो जाता है और जो उससे पहले का टाइम पीरियड है वो एकदम ही डिफर हो जाता है. इस बात को लेके काफ़ी क्रिटिसिज्म चलता रहता है. जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है कि द कंट्रास्ट मैनी एलिमेंट्स एसोसिएटेड विद रिनेसा इन इटली कैन बी ट्रेस्ड बैक टू 12th एंड 13th सेंचुरी. अगर रिनेसा की शुरुआत 14th सेंचुरी या उसके बाद से है उस टाइम पीरियड में, तो इसके कुछ ऐसे प्रूफ, ऐसे कुछ प्रमाण भी देखने को मिलते हैं जो कि 12th और 13th सेंचुरी में. यहाँ तक कि जो हम आर्कियोलॉजी की या आर्ट की या स्कल्पचर की बात करते हैं जो कि एंशियंट रोम और ग्रीक में भी देखने को मिलता है. इस एंड दैट्स व्हाई द कल्चरल चेंजेस इन यूरोप एट दिस टाइम वर नॉट सेव्ड ओनली बाय क्लासिकल सिविलाइजेशन ऑफ रोम एंड ग्रीस. व्हाट द चेंजेस हैड टू प्लेस इन द रोम एंड द ग्रीस दैट कैन नॉट बी बिकॉज ड्यू टू द क्लासिकल सिविलाइजेशन. क्लासिकल सिविलाइजेशन ऐसा नहीं कि जो एंशियंट टाइम में जो एंशियंट वर्क पे इन्होंने फोकस किया केवल उन्हीं चीज़ों को लेके ये था, बल्कि कुछ नई चीज़ों में रिफॉर्म इंट्रोड्यूस होती चली गई. जैसे कि टेक्नोलॉजीज, टेक्नोलॉजी एक अलग ही इम्पोर्टेंट पार्ट था इसका. और ये जो टेक्नोलॉजी स्किल थी ये यूरोप पहुंची एशिया के थ्रू, क्योंकि एशिया उस समय टेक्नोलॉजी के मामले में काफ़ी एडवांस था. और यही सही ग्रीक और रोमन्स को जो है टेक्नोलॉजी के बारे में नॉलेज मिला. एक बार मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगा, टेक्नोलॉजी जैसे कि प्रिंटिंग के बारे में यूरोपियंस को नहीं पता था, इसकी जानकारी उन्हें एशिया के लोगों से मिली. और साथ ही साथ जो कंपास था, जो फायर आर्म्स थे, इन सब के बारे में भी इन्हें जो इन्फॉर्मेशन मिली वो मंगोल्स या एशियन के थ्रू ही मिली. और साथ ही साथ जो एक्सपेंशन ऑफ इस्लाम था और जो मंगोल का आक्रमण था या कन्क्वेस्ट था, उसकी वजह से यूरोप जो है एशिया और नॉर्थ अफ्रीका कॉन्टिनेंट से कनेक्ट हुआ, जिसके थ्रू ये जो कनेक्ट हुआ इससे इसके थ्रू जो है कल्चर और कल्चर के साथ साथ जो अलग टेक्नोलॉजीज थी ये सभी चीज़ें यूरोपियंस के पास तक पहुंची. और इस टाइम पीरियड की एक और खास बात ये थी कि इस समय लोगों का जो जीवन था वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया था, एक था प्राइवेट और एक था पब्लिक. अगर हम पब्लिक की बात करें तो पब्लिक इन द सेंस दैट द लाइफ विच इज अंडर द गवर्नमेंट और द रिलीजियस कल्चर,
जहाँ पे लोग अपने आप को रिलीजियस कल्चर में जोड़ के देखते थे और ग्रुप में या कम्युनिटी में फॉर्म करते थे, वो पब्लिक लाइफ होती थी, जबकि प्राइवेट लाइफ जो थी वो इंडिविजुअल, जो उसकी जीवन था, जो उसकी सोच थी, जो उसकी आइडियोलॉजी थी, उस पर बेस्ड थी। और ये दोनों के दोनों डोमेन जो थे वो अब एक अलग अलग, मतलब पूरी तरह से अलग हो गए थे। एंड अनदर डेवलपमेंट वॉज दैट द डिफरेंट रीजन्स ऑफ यूरोप स्टार्टेड टू हैव देयर सेपरेट सेंस ऑफ आइडेंटिटी दैट वॉज बेस्ड ऑन लैंग्वेज। हियर यू मस्ट बी नो दैट बिफोर इट वी हैव सीन दैट द एम्पायर्स विच वर वेरी लार्ज विच कवर द एटलीस्ट थ्री टू और थ्री कॉन्टिनेंट्स, जैसे कि रोमन एम्पायर की हमने बात करी या मंगोल का जो एम्पायर था, नोमैडिक एम्पायर, ये काफ़ी लंबे एम्पायर थे। पर धीरे धीरे जब फ्यूडलिज्म ख़त्म हुआ और एक किंग, एक मोनार्क जो है रूल करने लगा, और अब छोटे छोटे स्टेट्स या छोटे छोटे कंट्रीज हम कह सकते हैं इस समय, लेकिन अब अभी इस समय कंट्रीज नहीं जाने जाते थे, इस समय स्टेट ही जाने चाहते थे, स्टेट्स डेवलप हुए। और ये जो स्टेट्स थे दे हैड डेवलप ऑन द बेसिस ऑफ द लैंग्वेज, और जो भी लैंग्वेज होती थी वहाँ की उस चीज़ के हिसाब से होता था। तो एक बार हम कंक्लूड कर लेते हैं कि हमने आज क्या क्या पढ़ा। तो हमने आज पढ़ा कि किस तरीके से कोपरनिकस ने एक थ्योरी दी अपनी बुक के थ्रू द रिवोल्यूशनरी निबस, एंड उस थ्योरी में उन्होंने जो चर्च की जो सोच थी कि अर्थ जो है वो सेंटर है और जो अदर प्लैनेट्स हैं वो मूव करते हैं साथ में सन के, उसको उन्होंने ब्रेक करा उस थ्योरी को और एक नई थ्योरी दी। बाद में इस थ्योरी को और भी आगे बढ़ाया कैपलर ने, जिसमें उन्होंने ये मेंशन किया कि जो सर्कुलर पाथ में मूवमेंट नहीं है प्लैनेट्स का और जो अदर सेलेस्टियल बॉडीज हैं, जबकि वो कैसे है, उनका मूवमेंट एलिप्स में है, ठीक है। और गैलीलियो, आइजक न्यूटन, दे ऑल्सो प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल। और साथ ही साथ गैलीलियो ने ये चीज़ भी मेंशन किया कि जो सैद्धांतिक तौर पे जो चीज़ें हैं वो नॉलेज बेस्ड होनी चाहिए, ना कि बिलीफ बेस्ड, और ये जो नॉलेज है वो एक्सपेरिमेंट और ऑब्जर्वेशन बेस्ड होनी चाहिए। और लास्ट हमने देखा कि रिनेसा का जो टाइम पीरियड है, इसको लेके हमेशा जो है एक कन्फ्लिक्ट बना रहता है हिस्टोरियंस में कि इसका एग्जैक्ट टाइम पीरियड क्या है, इसमें बार बार ही डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। हियर आर सम क्वेश्चंस फॉर यू स्टूडेंट्स विच यू हैव टू डू इन योर नोटबुक। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।